बात होती है वो जो ये मोटार की जो थिकनेस है वो 1 सेंटीमीटर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, यानी कि 10 mm से। तो ये 10 mm से ज़्यादा है। और इसी तरह जो इसकी डेप्थ है, जो हम इसको साइड से देखेंगे, ये वाली डेप्थ जो है इसकी, ये 15 mm होनी चाहिए, लेकिन यहाँ ये 15 mm नहीं है। तो ये 15 mm होनी चाहिए, ताकि इसमें जब हम प्लास्टर करें तो बिल्कुल इसमें प्लास्टर पूरा पकड़ा जाए, पूरा जॉइंट बने, बढ़िया बने। और तीसरा जो ब्रिक वर्क में देखने लायक जो होता है, जो देखने वाली चीज़ होती है, वो इसका प्लम बॉब, यानी हिंदी में जिसको बोलते हैं साहुल, ये साहुल में होना चाहिए।